सुन जरा सुन क्या कहती है दीवाने दिल की धड़कन। क्या कहती है दीवाने दिल की धड़कन? सुन के देख लेते हैं यार, है ना। धड़कन चाहे दीवाने दिल की हो चाहे हमारे दिल की, सबकी एक ही बात कहती है। ठीक है, और क्या कहती है हम सुन के देख लेंगे। दीवाने दिल की धड़कन यानी कि दिल की धड़कन क्या कहती है, यानी कि हर्ट साउंड क्या है। ठीक है, हमें एक्चुअल में क्या सुनना है, हर्ट साउंड। ठीक है, हर्ट साउंड सुनने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है जिसको बोला जाता है स्टेथोस्कोप। ऐसा ही एक इंस्ट्रूमेंट आप कभी अगर डॉक्टर के पास गए होंगे तो आपने भी देखा होगा, वो डॉक्टर अपने दोनों कानों में लगाता है और एक तरफ आपके इधर दिल पे लगाता है और आपके हार्ट की साउंड सुन के देखता है। हमने भी वही किया, स्टेथोस्कोप का यूज करके हार्ट की साउंड जैसे ही सुन के देखी तो हमें यहाँ पर दो साउंड सुनाई में दिए। पहला लब, दूसरा डब। यानी कि सुन जरा सुन क्या कहती है दीवाने दिल की धड़कन, लब डब लब डब लब डब।